उन्होंने जंगल की एक चिड़िया से नेटवर्क भी जुड़वा लिया था। वो चिड़िया आसमान से वाईफाई पकड़ लाती थी। एक दिन बंदर भाई का मोबाइल खराब हो गया। वह चिल्लाया, अरे कोई है? मेरा इंस्टाग्राम नहीं खुल रहा। तभी सुअर चाचा वहां पहुंचे। उन्होंने ऐनक लगाई, मोबाइल को उल्टा सीधा घुमाया और टूल बॉक्स निकालकर रिपेयरिंग शुरू कर दी। आगे जाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें।